hello guys, welcome back to our another session uh, of chapter Living World. आज सेकेंड लेक्चर है. कल थोड़ा सा इशू हो गया था, इस वजह से अपलोड नहीं हुआ. आज टोटल 3 लेक्चर आएंगे. एक तो सेकेंड पार्ट द लिविंग वर्ल्ड का, एंड फर्स्ट पार्ट ऑफ बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, एंड सेकेंड पार्ट ऑफ बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन. सो एक बार हम फटाफट से क्विक रिवीजन कर लेंगे. ठीक है. देखो, मैं अभी आपको है ना नोट्स नहीं बता रही हूँ. जैसे ही मैं नोट्स खोलती हूँ ना, मतलब नोट्स खोल के बताती हूँ तो वो जम्बल्ड हो जाता है. तो पहले आपको मैं रिवीजन फटाफट से कराती हूँ. एंड जो कल के रूल्स रह गए थे, नॉमेनक्लेचर के रूल्स, मुझे फिर बाद में याद आया कि मैंने तो रूल्स आपको बताया ही नहीं. तो रूल्स आपको बताऊंगी नॉमेनक्लेचर के. पहले बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर देखेंगे हम लोग, जिसके रूल्स. फिर उसके बाद में हम देखेंगे कि टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज. ठीक है. फिर बाद में मैं आपको किंगडम पढ़ा दूंगी. फिर हम लोग जाएंगे, और एक चार्ट मैंने आपको बोला था कि आपको देखना है सेकेंड लेक्चर में, कि देख के गो थ्रू करके आना है, क्योंकि यहाँ पे मैं डायरेक्टली आपको बताऊंगी. और ये तो लर्न करने वाला चीज़ है कि वो स्पीसीज, उसका जीनस क्या होता है. बस मैं आपको एक होमोसेपियन का एग्जाम्पल दूंगी, बाकी आपके लिए होमवर्क होगा. ठीक है. एक मैंगो का दूंगी और एक मैन का दूंगी, होमोसेपियंस एंड मैग्नीफेरा इंडिका का. ओके. तो चलो मैं आपको एक बार क्विक रिवीजन करवा देती हूँ. तो कल हमने क्या पढ़ा था? हमने देखा था कि लिविंग वर्ल्ड क्या होता है. मतलब हमने देखा था कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, जैसे कि एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ह्यूमंस, बैक्टीरिया वगैरह वगैरह. सो सॉरी, आई विल करेक्ट माई मिस्टेक. मैंने बैक्टीरिया बोला था, आई एम सॉरी, मेरे मुंह से निकल गया. सो ठीक है, मैंने आपको बोला था एक तो आपको नोट्स अपने पास लिखना है, जो मैंने PDF आपको भेजा है. ये वाला ये वाला ये वाला PDF का आपको लिखना है. अगर लिखना नहीं है, आपको आलस आ रहा है, तो या तो फिर हाईलाइट कर लो NCERT. वैसे तो मैं साइड टू साइड आपको बता रही हूँ कि क्या पॉइंट NCERT में हाईलाइट करनी है, क्या नहीं, वो आपको कर लेना है. अगर आपको वो भी नहीं करना है, ठीक है ना, अगर आपको वो भी नहीं करना है, तो आपको ये नोट्स तो गो थ्रू करके आने हैं. ठीक है. चलो जल्दी से मैं आपको बता देती हूँ. नॉमेनक्लेचर के रूल्स मैंने आपको बताए ही थे. बस इतना फ़र्क था कि मैंने आपको दिखा के नहीं बताया था, मैंने आपको मुंह से बताया था. तो मैं आज वो भी कर दूंगी. सुन लो अभी जल्दी से. बायोडाइवर्सिटी क्या बोला था मैंने? बायो मतलब लिविंग, एंड डाइवर्सिटी मतलब हेट्रोजेनिटी, मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिविंग स्पीसीज. ठीक है ना. ठीक है. तो साइंटिस्ट का मैंने बहुत अच्छे से, मतलब साइंटिस्ट को ही मैंने 15 मिनट्स दे दिए थे कल के लेक्चर में. ठीक है ना. तो फिर वो वाला लेक्चर देख लेना साइंटिस्ट के लिए. तो देखो, बायोडाइवर्सिटी, बायो मतलब लिविंग, एंड डाइवर्सिटी मतलब हेट्रोजेनिटी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीसीज लाइक. ठीक है. तो देखो, NCERT के पॉइंट्स हैं. द वैरायटी एंड वेरिएबिलिटी ऑफ लाइफ ऑन अर्थ. कितने स्पीसीज रहते हैं, कितने स्पीसीज को इन लोगों ने रिकग्नाइज कर दिया है, ऑर्गेनाइज कर दिया, मतलब इनको अच्छे से देखा कि इसके स्पीसीज, मतलब इनका मॉर्फोलॉजी, इनकी एनाटॉमी, ये सब देख के क्या करके हो गया, इनको आइडेंटिफाई करके हो गया. कितने स्पीसीज थे टोटल? 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज प्रेजेंट ऑन दिस अर्थ आर नोन एज बायोडाइवर्सिटी. ठीक है. अब देखना, यहाँ पे हम देखेंगे नॉमेनक्लेचर. द डाइवर्स ऑफ क्रॉसिंग ऑफ अ नेम फॉर अ थिंग्स स्पेशली इन अ साइंस और अदर डिसिप्लिन. तो नॉमेनक्लेचर हमने बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर इसलिए निकाला क्योंकि हर जगह पे, हर अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग, मतलब एक स्पीसीज़, अगर समझो कि इंडिया में मैंगो को मैंगो बोलते हैं, तो दूसरी जगह पे है ना मैंगो को तोतापरियाँ, मतलब बहुत सारे डिफरेंट वैराइटीज़ होते हैं. पर वो लोग दूसरे दूसरे कंट्रीज़ में डिफरेंट डिफरेंट नेम होते हैं, तो हम लोग रिकग्नाइज़ नहीं कर सकते, मतलब हम लोग पहचान नहीं पाते कि ये लोग किस चीज़ की बात कर रहे हैं. तो इसीलिए एक साइंटिफिक नेम निकालने के लिए एक नॉमेनक्लेचर रखा, जिसको बोलते हैं हम बायनोमियल नॉमेनक्लेचर, जिसके अंदर सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करना होता है. ठीक है. तो चलो हम देखते हैं कि करते कैसे. द नेमिंग सिस्टम यूजिंग अ 2 वर्ड फॉर्मेट. कल मैंने आपको बताया था कि 2 वर्ड फॉर्मेट का यूज होता है. जैसे कि फर्स्ट नेम होता है जीनस एंड सेकेंड नेम होता है स्पीसीज. फर्स्ट नेम का कैपिटल लेटर आता है, इनिशियल लेटर जो होता है वो कैपिटल आता है, एंड जो सेकेंड वर्ड होता है उसका इनिशियल लेटर स्मॉल आता है. ठीक है. देखो, नीचे वाले स्टेप में वही बोला है कि द फर्स्ट टर्म इंडिकेट्स द जीनस एंड द सेकेंड term indicates the species of the organism. अभी मैंने जो बोला वो हो गया. ठीक है. It was first given by Cornelius Linnaeus. Cornelius and Linnaeus ने ये
दिया था फर्स्ट टाइम। ही नोन एज अ फादर ऑफ टेक्सोनॉमी। ये किस नाम से जाना जाता था इनको? फादर ऑफ टेक्सोनॉमी के नाम से जाना जाता था। अब हम देखेंगे कि रूल्स फॉर नॉमेनक्लेचर। ठीक है, बायोलॉजिकल नेम्स आर फर्स्ट रूल। ओके, बायोलॉजिकल नेम जनरली इनटू अ लैटिन। ये मैंने कल आपको फर्स्ट लेक्चर में ही आपको मैंने बताया था कि वो लैटिन में लिखा जाता है, क्योंकि वो क्योंकि देखो लैटिन है एंड रिटन इन इटैलिक में लिखा जाता है, क्योंकि टिल्टेड वे में लिखा जाता है। ठीक है, अगर हम हैंड फ्री राइटिंग में लिख रहे हैं तो उसके नीचे हमें अंडरलाइन करना होता है साइंटिफिक नेम्स को। तो चलो देखो, मैं पढ़ के बता रही हूँ। बायोलॉजिकल नेम्स आर generally in Latin and written in italic. They are Latinx or derived from Latin imperative of their origin. ठीक है, अब सेकेंड रूल, the first word in a biological name represents the genus while the second letter or a component denotes the specific ethic. मैंने आपको क्या बताया था? स्पेसिफिक, या फिर आप स्पीसीज भी बोल सकते हो। स्पेसिफिक बोल लो, ठीक है, स्पेसिफिक बोल लो, ठीक है, स्पेसिफिक बोल लो, ठीक है, जीनस एंड स्पेसिफिक। ओके, एंड द थर्ड पॉइंट, मतलब थर्ड रूल होता है, बोथ द वर्ड्स इन अ बायोलॉजिकल नेम व्हेन हैंड रिटन आर सेपरेटली अंडरलाइन। मैंने आपको क्या बोला, अगर इटैलिक वर्ड मतलब जो भी साइंटिफिक नेम्स है जो हम लिख रहे हैं, अगर वो हम टिल्टेड वे में ना लिख के, मतलब इटैलिक्स में ना लिख के हम हैंड फ्री राइटिंग में लिख रहे हैं, तो उसे हमें अंडरलाइन करना होता है। तो यहाँ पे वो थर्ड रूल में वो आ गया, मैंने आपको जो बताया था। ओके, तो फिर हम देखेंगे नीचे। The first word denoted the genus and start with a capital letter. मैंने आपको बोला था जो भी साइंटिफिक नेम आप लिख रहे हो वो दो नेमिंग रूल, मतलब दो नेमिंग फॉर्मेट यूज़ किया है, जैसे कि जीनस एंड स्पेसिफिक। यहाँ पे स्पेसिफिक आप बोल लो, ठीक है। तो जो इनिशियल वर्ड होगा वो होगा कैपिटल में, और जो सेकेंड कंपोनेंट का इनिशियल वर्ड होगा वो स्मॉल में होगा। यहाँ पे वही बताया है, फिर भी मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। द स्पेसिफिक इथिक स्टार्ट विथ अ स्मॉल लेटर, इट कैन बी एसोसिएटेड विद द एग्जाम्पल ऑफ मैग्नीफेरा इंडिका। मैग्नीफेरा का एम कैपिटल है, इंडिका का आई स्मॉल है। समझ में आया? ओके, नाउ क्लासिफिकेशन। अब हम देखेंगे क्लासिफिकेशन, द प्रोसेस बाय विच एनीथिंग इज ग्रुप्ड इन convince category based on some easy observative characters। कुछ ऐसे कैरेक्टर्स देखा गया है कैरेक्टराइजेशन में। अभी आपको मैं एक एग्जांपल के थ्रू ही बताती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्विक रिवीजन, रैपिड रिवीजन हो चुका है, जो कल के लेक्चर में हमने पढ़ा। आज हम पढ़ने वाले हैं, हम आज स्टार्ट करने वाले हैं टेक्सोनॉमी से, ठीक है। टेक्सोनॉमी से हम स्टार्ट करेंगे एंड यह चैप्टर हमारा फाइनली खत्म हो जाएगा। बस मैं वो जो लास्ट का जो टेबल है वो मैंने आपको होमवर्क कल ही दिया था, वो आज भी मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ एंड वो होमवर्क आपको कर लेना है। वो बहुत ईजी टेबल है। अगर आपको वो टेबल मैं एक्सप्लेन करूँ, अगर आपको ऐसा समझ ही नहीं आ रहा, एक ऐसा मोमेंट आ गया कि आपको समझ ही नहीं आ रहा, तो मुझे आप कमेंट करो कि वो टेबल समझा दो दीदी एक बार, तो आई विल डेफिनेटली मेक द वीडियो ऑन दैट टेबल एक्सप्लेनेशन। ओके, सो यहाँ पे आप देखोगे कि टेक्सोनॉमी, द अरेंजमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म इनटू अ ग्रुप्स और अ टेक्सॉन। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक टेक्सोनॉमी का मतलब क्या होता है, एक अरेंजमेंट होती है ऑर्गेनिज्म की, जो कि ग्रुप के अंदर फॉर्म होते हैं। ग्रुप मतलब वो एक तरह का ग्रुप बनाते हैं, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ। देखो, सबसे पहले इसमें आपको आइडेंटिफाई क्या करना होगा, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन एंड नॉमेनक्लेचर आर द प्रोसेस दैट आर बेसिक ऑफ टेक्सोनॉमी। ये एक बेसिक है टेक्सोनॉमी का, ठीक है। क्या होता है बेसिक, क्या होता है टेक्सोनॉमी का? सबसे पहले तो कैरेक्टराइजेशन करना होता है, आइडेंटिफिकेशन करना होता है, क्लासिफिकेशन करना होता है उस स्पीसीज की, फिर उसको एक नॉमेनक्लेचर के थ्रू, उसको एक बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर के थ्रू उसको एक साइंटिफिक नेम देना होता है। देन इस प्रोसेस को एक बेसिक बोलते हैं टेक्सोनॉमी की, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो कि टेक्सोनॉमी की कैटेगरीज देखना, ठीक है। वही क्लासिफिकेशन इज नॉट अ सिंगल स्टेप। अब ये जो क्लासिफिकेशन जो हम कर रहे हैं वो एक सिंगल स्टेप की प्रोसेस होती ही नहीं है। इन्वॉल्व हायरार्की ऑफ स्टेप्स विच ईच स्टेप रिप्रेजेंट अ रैंक और कैटेगरी। अब यहाँ पे ये जो क्लासिफिकेशन है ये एक
हायरार्की बताती है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है, ये रिप्रेजेंट करती है स्टेप बाय स्टेप, और ये एक रैंक दिखाती है कैटेगरीज की, ठीक है, जो कि कैटेगरीज वो क्या होती है, देखो यहाँ पे मैं बताती हूँ, किंगडम, फाइलम, डिवीजन, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस एंड स्पीसीज, ठीक है, ये उसकी मतलब एक कैटेगरी है, एकदम कैटेगरी के फॉर्म में वो रखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, since the category is a part overall taxonomy arrangement, it is called the taxonomic category, and all the categories together constitute the taxonomy hierarchy। अब यहाँ पे इसी hierarchy के बारे में बात की है, इसी को हम hierarchy बोलते हैं। देखो, species, genus, family, order, class, phylum, division, kingdom, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लास्ट पैराग्राफ में क्या बोल रहा है, लास्ट पॉइंट में, सॉरी, ईच कैटेगरी रेफर्स टू एज अ यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन, in fact represents a rank and commonly termed as taxa, ठीक है। सो ये जो है आपकी हायरार्की है, किंगडम, फाइलम, डिवीजन, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, स्पीसीज। तो देखो यहाँ पे जो टेक्सोनॉमी हायरार्की है, एक ट्रिक देख लो, इसको याद रखने की एक ट्रिक है, कीप द प्लेट क्लीन और फैमिली गेट सिक, ये आपकी ट्रिक है। यहाँ पे आप ये ट्रिक लिख लो या फिर कहीं नोट कर लो एनसीईआरटी के साइड में, ठीक है। कीप से आता है किंगडम, पी से आता है आपका फाइलम, फाइलम के बाजू आपको एक डी लगा देना है, प्लेट के आके आपको एक डी लगा देना है जिससे आपको डिवीजन याद आ जाए। देन क्लीन से क्लास, ओ से ऑर्डर, और से ओ, और का जो ओ है वो उससे आपका ऑर्डर आ जाएगा, एफ से फैमिली, फिर जी से जीनस, एस से आपका स्पीसीज, ठीक है। अब ये देखो जब स्पीसीज से किंगडम पे जाती है तो इंक्रीजिंग ऑर्डर होता है, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है ये, ठीक है। जो स्पीसीज से किंगडम में जा रही है तो इंक्रीजिंग ऑर्डर है, ठीक है। और जब किंगडम से स्पीसीज में आता है तो वो डिक्रीजिंग ऑर्डर होता है, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, स्पेसिफिसिटी डिक्रीज, ठीक है, जब वो ऊपर से नीचे जाती है तो, एंड कॉमन कैरेक्टर्स, नंबर 3 नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। अब यहाँ पे देखना आप, यहाँ पे क्या बता रहा है, ठीक है। तो ये जब स्पीसीज से किंगडम में जाता है तो इंक्रीजिंग ऑर्डर, एंड जब किंगडम से स्पीसीज में आता है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर होता है, ठीक है। यहाँ पे स्पीसीज है, स्पीसीज में जीनस से मिल रहा है, फिर फैमिली, फिर ऑर्डर, फिर उनकी क्लास, फिर उनका फाइलम। अब ये जो फाइलम होता है वो एनिमल के लिए डिनोट किया जाता है, एंड जो डिवीजन है वो प्लांट्स के लिए डिनोट किया जाता है, ठीक है। और फिर उनका किंगडम क्या है, ठीक है। अगर आप किंगडम सिर्फ जीनस में आओगे तो डिक्रीज हो रहा है ना, कि एक एक चीज़ घटती जा रही है, और यहाँ पे एक एक चीज़ इंक्रीज हो रही है जब वो स्पीसीज से किंगडम में जा रहा है, ओके। एनसीईआरटी की एक बार पैराग्राफ वो रीड कर लेना, ठीक है। ये किंगडम के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, कि वो कौन से किंगडम को बिलोंग करते हैं, टू अ वेरियस फाइलम्स assign highest categories also called kingdom animalia, ठीक है। ये किंगडम एनिमिलिया एंड किंगडम प्लांटे हम पढ़ने वाले, एक स्पेसिफिक चैप्टर है पूरा उसके ऊपर, ठीक है। henceforth we will refer to those 3 groups, ओके। तो यहाँ पे टेक्सोनॉमिकल एड्स दिया है, देखो यहाँ पे सारा, ठीक है। आप एक बार ये अच्छे से देख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। और ये टेबल तो मैंने आपको बोला ही था कि मैंने आपको एनसीईआरटी का टेबल आपको करने के लिए बोला था। और ये जो रेड पेन से मैंने अंडरलाइन किया है वो है हमारा जो भी हमारे साइंटिफिक नेम्स होते हैं ना, तो उसको अंडरलाइन करना होता है, ठीक है, अगर हम हैंड फ्री राइटिंग में लिख रहे हैं तो, इसलिए मैंने अंडरलाइन किया। देख लो आप अच्छे से। तो देखो यहाँ पे कि कॉमन नेम ह्यूमन एंड बायोलॉजिकल नेम ह्यूमंस का क्या होता है, होमोसेपियन। और और जो सेपियन है वो हमारा स्पीसीज है, और जो हमारा जीनस है वो हमारा होमो है, ठीक है। फैमिली इसकी होमिनिडिल है, फिर ऑर्डर देख लो इसका पिरामिड, क्लास मैमेलियन, डिवीजन वर्टिब्रेटा, किंगडम एनिमिलिया में हम आते हैं, ठीक है। वैसे मैंगो का भी आप देख लो, मैंगो का किंगडम क्या है, प्लांटे, ठीक है। ये आप उसका पूरा देख सकते हो, ठीक है। एक बार आपको मैं एनसीईआरटी का भी लाइन अंडरलाइन करके बता रही हूँ, एक बार आपको मैं एनसीईआरटी का भी बता रही हूँ, स्पीसीज का देखना, ठीक है।
Taxonomic study consider a group of individual organism with fundamental similarities, मतलब fundamental similarities, यहाँ पे similarities को देखो as a species, ठीक है, which sorry one should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinct morphological difference. देखो लेट्स हम एक एग्जांपल ले रहे हैं यहाँ पे, देखो मैग्नीफेरा इंडिका जो कि सोलेनेसी, पोटैटो, पैंथर लियो, लॉयन, ये देखो यहाँ पे ऊपर ही आपको उसकी डेफिनेशन मिल गई, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो जीनस में क्या बोल रहा है कि जीनस कंपेयर्स ग्रुप ऑफ अ रिलेटेड स्पीसीज विच हैज मोर कैरेक्टर्स इन अ कॉमन इन अ कंपैरिजन टू स्पीसीज। यहाँ पे ऊपर ही आपको अंडरलाइन करके मिल गया, जो भी डेफिनेशन है मैंने ऊपर ही अंडरलाइन कर दी है, तो आप एक बार देख लो, ठीक है। फाइलम डिवीजन यहाँ पे मैंने सब आपको ऑलरेडी हाईलाइट करके दे दिया है, तो नो नीड टू टेक टेंशन। सो गाइस फाइनली आज हमारा लिविंग वर्ल्ड चैप्टर पूरा ख़त्म हो चुका है। बस जो आपको टेबल मैंने बताया वो टेबल आपको लर्न करना है, एंड जो टेक्सोनॉमी के जो स्पीसीज, फाइलम डिवीजन, जीनस, फैमिली, ऑर्डर, ये जो भी है आपको उसके छोटा छोटा सा डेफिनेशन आप देख लोगे ना, आपको आराम से समझ में आ जाएगा। एंड मैं आपको इसके एनसीईआरटी के जो क्वेश्चंस है वो भी मैंने सॉल्व करके रखे हैं, वो आपको मैं भेज दूंगी टेलीग्राम पे, अभी जस्ट भेज देती हूँ टेलीग्राम पे। फिर आपको ये मिल जाएगा, आपको एक 3 o'clock तक ये वीडियो आपको मिल जाएगा, एंड फिर 5 PM पे, शार्प 5 PM पे आपको मिलेगा कौन सा, मैं आपको बता देती हूँ। हाँ, आपको मिलेगा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का फर्स्ट लेक्चर मिलेगा, ठीक है, जिसके अंदर हम लोग थोड़ा सा ओवरव्यू लेंगे साइंटिस्ट का, इफ़ दिया है तो, नहीं साइंटिस्ट का पेज नहीं दिया है, तो हम लोग इंट्रो लेंगे इसका अच्छे से। वो जो टेबल दिया गया है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द 5 किंगडम्स, जो कि 5 किंगडम्स दिया था R.H. वेटेकर ने, ठीक है, वो हम लेंगे। फिर आज फर्स्ट लेक्चर में हम लोग ना यहाँ तक लेंगे, देखो यू बैक्टीरिया तक ही लेंगे, ठीक है, इंट्रोडक्शन प्लस यू बैक्टीरिया, ठीक है। चलो, आई होप दिस वीडियो, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ कमेंट, लाइक एंड शेयर टू योर फ्रेंड्स, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल इफ़ you are new, okay? Okay, and drop your comment if you have any doubt regarding this chapter or any topic, okay? So we'll see in another video. Bye bye guys, see you soon and take care. This video will upload now only, and you will get at 3 o'clock.